नमस्कार फ्रेंड, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल डिजिटल मेडिसिन टिप्स को आपण मानक स्वागत जनाऊँगी। आज आम आलोचना करिया डाबर कंपनी एक कप्सुल विषय जहाँकि ना हूँ हनीटॉस सिरप। ए विषय मुझे सबकि आज आपको जनइबी। प्लीज भिडियो शेष पर्यटन देखूँ। जदि मो चैनल नुआ कर आमतीका मेडिसिन रिलेटेड वीडियो देखा चाहिए प्लीज सब्सक्राइब करूँ आ पाखे बेल आइकन प्रेस कर ऑल कर दिंतु। चलो स्टार्ट कर आज वीडियो जहाँ ना हूँ हनीटॉस कफ सिरप डाबर। फ्रेंड्स आपण समस्ते निहाती बहुत किसी कप्सुल विषय में जानी थे, बहुत किसी ना भी जानी थे, कि मुझे आपको जनइबी डाबर एक माने बहुत भल कफ सिरप डाबर हनीटॉस सिरप। डाबर हनीटॉस सिरप ये एक आयुर्वेदिक प्रिपेरेसन सिरप। एथरे कौन कौन अच्छी मुझे जनाऊँगी। हनी, तुलसी, मेथी, शुंठी, बनस्पा एति जिनस अच्छी। आउ यार कौन कौन काम भी आपको जनाऊँगी। हनीर काम कौन? हनीर काम हूँ काश एवं गलार इरिटेशन को दूर कर। मेथीर काम हूँ आंटी ट्यूसी भी माने जो गलाटा पूरा रिलीफ कर पूरा क्लीयर कर। मेथीर काम हूँ गला जंत्रणा दूर कर। शुंठीर काम हूँ खास बंद कर साहाय्य कर। बनस्पार काम हूँ खास रु आराम देव। ठीक अच्छे फ्रेंड। आउ डाबर हनीटॉस सिरप फास्ट एक्शन काम कर, फास्ट रिलीफ करे भी। ये कप्सुल आप पी के आराम से गाड़ी भी चलई पारे कहीं नॉन ड्राउजी फॉर्मूला यूज हो। किसी चिंता करिया नहीं। यार एमआरपी रोचे आमर 118 टंका। ठीक अच्छे। चलते जाने ये केमती आम यूज करवा। चिल्ड्रेन बा छोट छुआ 5 ml दिन को 3 ରୁ 4 थर खाई पारे आपण। आडल्ट माने बड़ लोक 10 ml दिन को 4 थर डॉक्टर परामर्श सह खाई पारे। फ्रेंड्स आज वीडियो ये पुणी देखा नेक्स्ट वीडियो रे। जदि मो वीडियो भल लगी थाए प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब एवं कमेंट करी मते आपण को मतामत जणांतु। धन्यवाद।